नमस्कार। जीत योगा स्टूडियो रांची झारखंड में आपका स्वागत है। सेहत की बात कार्यक्रम में आज हम बात करेंगे पारिजात की, यानी हर श्रृंगार के पौधों की। हर श्रृंगार एक ऐसा पौधा है जो जड़ से लेकर पत्तियों तक सब में औषधीय गुण से भरा हुआ है। अगर यदि आपके घर में हर श्रृंगार का पौधा नहीं है तो आप अवश्य लगाएं। बच्चे हों, महिलाएं हों, बूढ़े हों, सबके सेहत का एक अचूक दवा है हर श्रृंगार यानी पारिजात। चित्र के माध्यम से आप देख रहे हैं कि पारिजात का पेड़ कैसा होता है, फूल कैसा होता है, पत्ते कैसे होते हैं। आज हम इन्हीं की बात करेंगे कि यह मेरे लिए एक अमृत की तरह कैसे सर्दी के दिनों में इसमें सफेद सफेद फूल आते हैं जो बहुत ही खुशबूदार होते हैं, भगवान को भी चढ़ाते हैं, देवताओं को भी प्रिय है और उतनी ही प्रिय हम सभी योगाचार्यों को है, हम सभी वैद्यों को है। अगर यदि आपको सर्दी है, खांसी है, बुखार है, इसमें सबसे बेहतर है आप हर श्रृंगार के पत्तों का, फूलों का काढ़ा बनाकर यानी चाय बनाकर आप पी लें। आप गर्म पानी में 10 पत्ते हर श्रृंगार के, 10 फूल हर श्रृंगार के डालें, उबालें और 1 कप जब बच जाए, यानी 1 लीटर पानी में जब 1 कप बच जाए तो उसे आप पी लें। यह आपके लिए वरदान साबित होगा। सिर्फ 3 दिन, सुबह, शाम, दोपहर 3 बार लेना है हर श्रृंगार के पत्तों का काढ़ा। यह आपके लिए अमृत है। आप इसे घर में भी लगाएं। अगर घर में नहीं है, आप पड़ोस में इधर उधर आपको पौधे मिल जाएंगे। इसके काढ़े को जरूर आप इस्तेमाल करें। बच्चे हों, बूढ़े हों, महिलाएं हों, सभी इस्तेमाल कर सकती हैं। खासकर बूढ़ों के लिए, अगर यदि आपको ज्यादा बलगम जम रहा है, कफ ज्यादा हो रहा है, तो हर श्रृंगार के चाय का, हर श्रृंगार के काढ़े का इस्तेमाल आपको अवश्य करना चाहिए। स्वाद के लिए जब काढ़ा ठंडा हो जाए तो 2 चम्मच शहद का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, जिससे कि स्वादिष्ट भी लगेगा और फायदेमंद भी लगेगा। तो हर श्रृंगार याद रखें आप कि इससे बेहतर सर्दी के दिनों में, खासकर ठंड के दिनों में, कोई औषधि नहीं है। कोई टैबलेट्स, कोई दवाई आपको क्षणिक फायदा पहुंचा सकता है, मगर हर श्रृंगार का पेड़, हर श्रृंगार के पेड़ से, जो पत्तियों से, फूलों से जो आप काढ़ा पीते हैं, वह आपको जीवन भर फायदेमंद देंगे। तो सर्दी, खांसी, बुखार के लिए एकमात्र औषधि है हर श्रृंगार यानी पारिजात के पत्तों का काढ़ा। तो हमेशा इस्तेमाल रखें, इस्तेमाल करते रहें और लोगों को भी इस वीडियो को शेयर करते रहें, जिससे कि आपके परिजन भी स्वस्थ रहें। हिट इंडिया, फिट इंडिया के माध्यम से आप अपने आप को स्वस्थ रखें। कल फिर मिलेंगे किसी और वीडियो के साथ विशेष जानकारी के लेकर। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।